तुमने सारी जिंदगी अपने वचनों के बंधन में बांधकर मुझे एक विधवा की तरह जीने पर मजबूर कर दिया, और आज शंकर को ये आशीर्वाद भी दे दिया कि वो सचमुच मेरा सुहाग छीन ले। ये कैसा इंसाफ है तुम्हारा, कैसा इंसाफ है? ये तो तू अच्छी तरह जानती है पद्मिनी। मैंने शंकर की जिंदगी से हर खुशी छीन ली है। उसके पास अब नफरत के सिवा रहा ही क्या है? और उसकी नफरत की आग सिर्फ जोरावर के खून से ही मिट सकती है। इसे अनहोनी कह ले, जो जी चाहे कह ले, शंकर है तो मेरा ही बेटा। सूरज भी तो तुम्हारा बेटा है, उसके लिए भी तो तुम्हारा कोई कर्तव्य है। क्या गुनाह है उसका, क्या कसूर किया है उसने जो बाप के होते हुए भी अनाथ है? देखो, मैंने जिंदगी में हर सजा हंसते हंसते कबूल कर ली, लेकिन अपने बेटे के साथ नाइंसाफी नहीं होने दूंगी, नहीं होने दूंगी। अरे पगली, ये नाइंसाफी तो ऊपर वाले ने हमारे साथ की है। इतनी बड़ी नाइंसाफी को मैं कैसे बर्दाश्त कर रहा हूँ? अब तू बता, मैं क्या करूँ, क्या करूँ मैं? तुम मुझे एक वचन दो, एक वचन दो कि अब तुम कभी शंकर के सामने नहीं जाओगे, चाहे कुछ भी हो जाए, कभी नहीं जाओगे। मेरे लिए ना सही, अपने सूरज के लिए। हरामखोर! मैंने तुझे मजबूर इंसान समझकर अपने घर में पनाह दी, तेरी भूख को इंसानियत की रोटी दी, और तू आस्तीन का सांप। सूरज, क्या अर्शन बगे जा? मर गया तुम्हारा सूरज। ग्रहण लगा दिया तुमने सूरज को। मैंने आज तक तुम्हें एक देवी की तरह पूजा है, लेकिन आज तुम्हें माँ कहते हो, मुझे शर्म आ रही है। भगवान के लिए इसे गलत मत छुओ मुझे। हरामखोर कमीने, तेरी मौजूदगी से मुझे घृणा आ रही है। आज यकीन आ गया मुझे कि एक मुजरिम के आंसू सिवाय फरेब के और कुछ नहीं होते। दफा हो जाए यहाँ से कमीने, निकल जाए। सूरज, छोड़ दे इन्हें। निकल जाए। छोड़ दे। दफा हो जाए। तूने मुझे, मेरे पति को, मेरे सुहाग को गाली दी है। ये तुम क्या कह रही हो माँ? तुमने तो कहा था कि मेरे बाबा मर चुके हैं। हाँ, जानता है क्यों? सिर्फ तेरे लिए, ताकि तेरी जिंदगी पर हमारी बदनसीबी का सहना पड़े। तू मुझ पर कितना भी कीचड़ उछालता, मैं एक माँ होने के नाते शायद चुपचाप बर्दाश्त भी कर लेती, लेकिन तूने मेरे पति को, दुनिया में कोई भी औरत ये बर्दाश्त नहीं करेगी कि कोई उसके सुहाग को गाली दे, चाहे उसका अपना बेटा क्यों ना हो। माँ, ये तुमने क्या किया माँ? जिंदगी भर मैं बाप के प्यार को तरसता रहा, और तुमने सच्चाई पे से पर्दा उस वक्त उठाया जब मैं अपने हाथों अपना सब कुछ लुटा चुका हूँ। बेटा, अभी कुछ नहीं बिगड़ा। जाकर उन्हें मना ले। दुनिया ने उन्हें इतने जख्म दिए हैं, ये चोटों बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। जा बेटा, जा। हाँ माँ। जाकर उनके बाबा के घर पुकार। बाबा! बाबा! बाबा, मुझे माफ कर दो। हाँ बाबा। सूरज, मेरे बेटे, ये शब्द सुनने के लिए तो मेरे कान तरस गए थे। आज तूने मुझे बाबा कहा। एक बार फिर से बोल बाबा, बोल बेटे। बाबा, बाबा, बेटे। जोरावर! बाहर आओ! मैंने तुझे नहीं सूरज, उस कमीने जोरावर को बुलाया है। अपनी जुबान और जोश को लगाम दे शंकर। ये तेरी खुशकिस्मती है कि तू मेरा दोस्त है, वरना अपने बाप की शान में गुस्ताखी करने वाले की जुबान खींच लेता।
वो जहरीला नाग तेरा बाप है। मैं आखिरी चेतावनी दे रहा हूं, तमीज से बात कर। मैं अपनी मां पर जुल्म करने वाले को बख्शूंगा नहीं, मैं उसे नहीं छोड़ूंगा। बहुत तड़पा है सूरज अपने बाप के प्यार के लिए। अब दुनिया में कोई भी ताकत मुझसे मेरी और मेरी मां की खुशियां नहीं छीन सकती। मेरे इंतकाम के सैलाब के सामने तू क्या टिकेगा? आज दुनिया भी आ जाए तो एक तिनके की तरह बहा कर ले जाऊंगा। पापी की सूरत को तुझे अपने सर पे कफन बांधकर इसको कफन पहनाना है। इसकी मौत तेरे जीने का मकसद है। शंकर, तू मुझे मारना चाहता है ना? ले मार ले, निकाल ले अपनी भड़ास। आज तेरा हाथ कोई नहीं रोकेगा। नहीं बाबा, नहीं। नहीं सूरज, तुझे मेरी कसम, आज कोई बीच में नहीं आएगा। शंकर, मुझे मारने से तेरी मां की आत्मा को शांति मिलेगी ना? आ बेटे, खत्म कर दे मुझे, खत्म कर दे बेटे। बेटा कहकर मुझे गाली मत दे। रुक जाओ शंकर। जेलर, आज कोई मुझे नहीं रोक सकता। हट जाओ, हट जाओ। शंकर, जानते हो तुम किस पर हाथ उठा रहे हो? इस शक्ल को मैं कैसे भूल सकता हूँ, जिसने बचपन से लेकर आज तक मेरा जीना हराम कर रखा था। नहीं शंकर, नहीं। इसी ने तो तुम्हें जिंदगी दी है। तेरे जिस्म में दौड़ने वाले लहू का एक एक कतरा इसकी दिन रात की मेहनत का नतीजा है। अपने गुनाहों को छुपाने के लिए अगर इसने चंद टुकड़े मुझे खिलाए हैं, तो मैं वादा करता हूँ कि जिंदगी भर इसके खानदान की परवरिश करता हूँ। तुम नहीं जानते जेलर, मैंने अपनी मां को हर पल 100 बार मरते हुए देखा है। मेरे चेहरे को गौर से देखो जेलर। मैं इस चेहरे को जब आईने में देखता हूँ, मुझे खुद से नफरत होने लगती है, क्योंकि ये चेहरा भी इसकी गुनाहों की देन है। और आज इसके गुनाह भी इसके खून से धुलेंगे। शंकर, हट जाओ जेलर, हट जाओ जेलर, मैं कहता हूं हट जाओ। चलो मेरे साथ। जोरावर, जेलर की वजह से तेरी जिंदगी के चंद लम्हे और बढ़ गए, मगर याद रखना, मेरे इंतकाम की आग से तू बच नहीं पाएगा। जोरावर, मैं राम सिंह, हाँ सरपंच राम सिंह, तेरे खानदान की बर्बादी में हिस्सा लेने वाला मैं जलील राम सिंह। मैं तुझसे माफी मांगता हूँ, मुझे माफ कर दे भाई, मुझे माफ कर दे। तेरे माँ बाप
और तेरी मासूम बहन को मौत के घाट उतारने वाला जालिम ठाकुर रोशन सिंह है। पकड़ लो उसे। सूरज, तेरे डूबने का वक्त हम अपनी मुट्ठी में लेकर आए हैं। बाहर निकल। अगर तू बाहर नहीं निकला तो इस हथियार से वो ज्वाला निकलेगी जो इस सुनसान बस्ती को बगैर लकड़ियों के जलता हुआ शमशान बनाकर रख देगी। अगर हम चाहें तो एक ही धमाके के साथ तेरा काम तमाम कर सकते हैं, लेकिन नहीं। हम अपने बेटे की मौत से 1000 गुना ज्यादा भयंकर मौत का मंजर देखना चाहते हैं। वही जीने की ताप, वही सिसकती सांसें, वही खून में लथपथ जिस्म। मारो इस हरामखोर को, इतना मारो कि यमराज को भी तरस आ जाए। नहीं छोड़ूंगा, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। सूरज बेटे, मेरी चिंता मत कर, मार इनको। रुक जाओ। कलील कमीने, तेरे पापों का घड़ा भर चुका है। जिस जहर ने हमारा बेटा हमसे छीन लिया, आज उस जहर के साथ साथ तेरे फन को भी इस तरह कुचल डालेंगे कि दोबारा रोशन सिंह के साथ कोई गद्दारी करने की जुर्रत न कर सके। अर्जुन सिंह, तू नहीं बचेगा, तू नहीं बचेगा। क्यों? बहुत तड़प रहे हो जोरावर सिंह। देख लिया ना सांप के बिल में हाथ डालने का अंजाम। रोशन सिंह का पंजा मौत के शिकंजे से भी ज्यादा मजबूत होता है। पंजा मर्दों से लड़ाया जाता है, बेकस औरतों पर जुल्म करने वालों को लोग नामर्द कहते हैं। अरे याद रख, तेरे गुनाहों की बलि अभी सिर्फ तेरा एक बेटा चढ़ा है। ऐसा ना हो कि तेरे जुल्म और सितम की आंधी तेरी आने वाली नस्ल को खत्म करके रख दे। कुत्ते! राय साहब, इस परिंदे को आप नहीं, इसे तो मैं मारूंगा। इसे खत्म करने के लिए बदले की आग में मैं बचपन से चलता रहा हूं, और आज वो मौका आया है। ये मौका मुझसे मत छीनना। हटा लो हथियार। हाँ इंस्पेक्टर, तुम्हारे हाथों से मिलने वाली मौत बहुत ही भयानक होगी। खत्म कर दो इसे और पूरा करो अपना इंतकाम।
एक माँ तेरे कदमों में गिरकर अपनी सुहाग की भीख मांग रही है बेटा, ऐसा जुल्म मत कर। क्या तुम किसी भीख में शंकर की माँ उसे वापस दे सकती हो? कभी नहीं। जाओ गोली शंकर। नहीं। देख और से मेरे देख, बरसों की तपस्या के बाद आज इस सुनी माँ को सुहाग की लाली मिली है। इसे मत छीन, इसे मत छीन बेटा। ये मत भूलो शंकर कि इस पापी ने जो महापाप किया है उसे इंसान तो क्या भगवान भी माफ नहीं करेगा। जाओ गोली। नहीं बेटे, पाप क्या है पुण्य क्या है मैं नहीं जानती, पर मैंने बगैर किसी जुर्म की सारी जिंदगी सजा पाई है। क्या तेरी माँ ने ये भी कसम दी थी कि एक सुहागन से सुहाग छीन ले, एक बेटे से उसका बाप छीन ले? ऐसा अन्याय मत कर बेटा, तरस का मुझ पर। मैं कहता हूँ हट जाओ। नहीं माँ नहीं, छोड़ दे इस पत्थर को, मत मांग इसे भीख। ये सिर्फ माँ के नाम की दुहाई देना जानता है। ये नहीं जानता माँ होती क्या है। मुझे तो ताज्जुब है कि इसका नाम शंकर क्यों रखा है। अरे शंकर तो वो होता है जो खुद जहर पीकर दुनिया में अमृत बांटता है, लेकिन इसने सिवाय नफरत के किसी को दिया ही क्या है माँ? माँ ये इंसान कहाँ है? ये तो पत्थर का बेजान टुकड़ा बन चुका है, गूंगा बहरा जज्बात से अपाहिज, दिल का बेरहम। इसे तो सिर्फ अपना इंतकाम याद है माँ, सिर्फ अपना इंतकाम। हाँ, मुझे अपना इंतकाम याद है। नहीं शंकर नहीं। अगर खत्म करना है तो पहले इस दरिंदे को खत्म कर। मैं जानता हूं कि जोरावर सिंह ने तेरी मां के साथ बहुत ज्यादती की थी, लेकिन वो नशे की हालत में बदहवासी में की गई एक भूल थी। लेकिन इस दरिंदे ने मेरी आंखों के सामने तेरी मां को गोली मार के खत्म किया है। अगर मां का बदला लेना है तो खत्म कर दे इसे, खत्म कर दे इसे।
शंकर बेटे, बेटे आपके पास आ। इतनी गोलियां खाने के बावजूद मेरी सांस अटकी हुई है। हाँ, मुझे गोली मारते बेटे, वरना तेरी माँ की आत्मा को शांति नहीं मिलेगी। अपनी बदले की आग बुझा ले बेटे, बुझा ले। इसे कहो पत्नी, इसे कहो कि मुझसे मेरी आखिरी सांस छीन ले। नहीं बाबा, आपके इतने बड़े प्रायश्चित के सामने मेरी नफरत हार गई है बाबा। बाबा, आपने अपने पवित्र खून से अपने सारे गुनाह धो डाले हैं। बाबा, मुझे मेरी माँ मिल गई बाबा, मुझे मेरी माँ मिल गई। बेटे, मेरे बेटे, देख ये तुझे माँ कह रहा है पद्मिनी, ये तेरा बेटा है। ये बहुत महान है बाबा। अब मुझे अपने आप को आपका बेटा कहते हुए फख्र महसूस हो रहा है। हाँ बाबा, हाँ।